खांसी एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। आज आप 3 घरेलू उपचार जानेंगे जिससे आपको खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। पहला उपचार शहद और तुलसी। 1 चम्मच शहद में कुछ तुलसी पत्तियां मिलाएं। इसे पीने से खांसी में तुरंत आराम मिलता है। दूसरा उपचार अदरक का रस। अदरक को कद्दूकस करके उसका रस निकाल कर और उसे शहद के साथ मिलाकर पीने से खांसी तेजी से ठीक होती है। तीसरा उपचार गर्म पानी और नमक का गरारा। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारा करने से खांसी से राहत मिलती है।